धीमे और भावुक स्वर में। गर्मियों की दोपहर थी। एक छोटी सी चिड़िया बहुत प्यास से बेहाल थी। उम्मीद भरी आवाज में उसे जमीन पर पड़ा एक पुराना मटका दिखा, जिसमें बस एक बूंद पानी था। चिड़िया धीरे से उतरी और बूंद बूंद पानी पीने लगी। शांत स्वर में, हल्के विराम के साथ, प्यास बुझ गई और दिल मुस्कुरा उठा। कम में भी सुकून होता है।